वीरों की धरती में पैदा कर दिया, हे ईश्वर तेरा कर्ज कैसे चुकाऊं। वीरों की धरती में पैदा कर दिया, हे ईश्वर तेरा कर्ज कैसे चुकाऊं और अपनी भारत मां पर कुछ लिख सकूं, तू ही बता ऐसे अल्फाज कहां से लाऊं। मैं क्योंकि एक आर्मी एस्पिरेंट हूं और अगर आपने आशिक बहुत सारे देखे होंगे, लेकिन मेरी पोइट्री सुनने के बाद आपको फौजी से बड़ा आशिक मिल जाए तो मेरा नाम बदल दीजिएगा। तो मेरी पोइट्री का टाइटल कुछ इस प्रकार है, गाथा उस जवान की, और पोइट्री है कुछ इस प्रकार, ठीक है। यह गाथा है उस इंसान की, यह गाथा है उस वीर जवान की, जिसकी फौज के साथ सगाई हो गई थी, छोटी सी उम्र में उसकी विदाई हो गई थी। शौक थे, रुचि थी, पर औरों से कुछ अलग, बचपन से देखी थी उसमें सच्चे भारतीय की झलक। आंखों में कुछ करने का जुनून था, उसके रगों में सच्चे भारतीय का खून था। इच्छाएं थी कुछ बड़ा करने की, भारत मां के आंचल पर लगे हर दुख हरने की। छोटी सी उम्र में वह अब भर्ती हो गया था, 17 साल की उम्र में भारत मां को समर्पित हो गया था। पहली जब उसने फौज की वर्दी, भूल गया क्या गर्मी क्या सर्दी। फौज में भी उसके अंदाज नए थे, अब तक सारे उसकी बहादुरी से परिचय हो गए थे। जल्दी भारत मां ने उसको पुकारा, मां को कुछ दरिंदों से पाना था छुटकारा। चिंता थी इसलिए खड़ा था सबसे आगे, कहीं कोई दरिंदा बचकर ना भागे। मिट्टी में मिला दिया दुश्मनों की लंका, छूने ना दिया किसी को प्यारा तिरंगा। होली में जब पूरा देश खेल रहा था, तब यह वीर अपने बदन पर लगे घाव झेल रहा था। बच सकती थी जान उसकी पीछे हटकर, फिर भी लड़ता रहा वहीं पर डटकर। मौत भी आकर मुंह मोड़ गया, यमराज भी उसके आगे हाथ जोड़ गया। मौत को भी तब तक रोक कर रखा जब तक कि मां के गुनहगारों को खदेड़ न सका। न बंदूक न चाकू और ना ही कोई हथियार, पर अपनी वीरता के दम पर किए वार पर वार। कुछ क्षण लड़ा फिर घुटने टेक दिया, भूमि पर गिरा पर दुश्मनों की टोली को फेंक दिया। फिर एक गोली के साथ उसे जन्नत हासिल हो गया। भारत का यह वीर हमेशा हमेशा के लिए सो गया। मरा नहीं था, वो तो शहीद हुआ था। भारत मां के इस सपूत ने हर एक के दिल को छुआ था। एक रोज की एक सुनहरी शाम, शहीद हुआ यह वीर भारत के नाम। सर कट गया, शरीर मर गया था, उसकी वीरता देख दुश्मन का हर सैनिक डर गया था। उस शहीद की तारीफ में हर शब्द कम था, क्योंकि उसके काम में कुछ खास ही दम था। बहादुरी का एक बड़ा उदाहरण छोड़ गया, भारत मां पर आए संकट का मुंह मोड़ गया। उसकी बदौलत पूरा हिंदुस्तान बच गया, हिंदुस्तान का वो सिपाही इतिहास रच गया। उसका बलिदान पूरा भारत भूल ना सकेगा, गौर फरमाइएगा, उसका बलिदान पूरा भारत भूल ना सकेगा। जरूरत पड़ने पर फिर एक नया परिंदा उड़ान भरेगा। अगर परमिशन हो एक और पोइट्री सुनाना चाहता हूं, कर सकते हैं, ठीक है, एक और पोइट्री, ठीक है, हाँ बस 2 मिनट, ठीक है। इस पोइट्री का टाइटल नहीं, आप लास्ट में सजेस्ट कर सकते हैं कि मुझे क्या टाइटल्स का रखना चाहिए, लेकिन पोइट्री इस प्रकार है। बेटा राजा तो बेटी रानी है, आजकल के माँ बाप की यही कहानी है। जिन उंगलियों को पकड़कर कभी चला करते थे, जिनके बिना जीने में हर पल डरा करते थे, आंसुओं को अमृत समझकर पी लेते थे, बच्चों की मुस्कान देख 4 दिन और जी लेते थे। कभी एक छत के नीचे रोटियां सेकी थी, पिता का प्यार तो माँ की ममता देखी थी। जिनके कंधों में बैठकर दुनिया से नजरें मिलाई थी, याद कर जन्नत भी मांगी तो उसकी चाबी भी दिलाई थी। आस लगा रखी थी उन बच्चों से बड़ी, उनके सपने सजाने में मेहनत की थी कड़ी। माँ बाप के लिए वह सबसे ज्यादा शुभ दिन था, जिस दिन उनके बच्चे का जन्मदिन था। इतने खुश थे कि आंखों में पहली बार नमी थी, खुशियों को 4 चांद लगाने में सिर्फ एक सपूत की कमी थी। एक उम्मीद के साथ तेरा पालन किया था, कुछ सपने सजाकर तुझको जन्म दिया था। बच्चों की आंखों में कभी नमी ना आने दी, अपनी खुशियां बलिदान कर उनकी कभी न जाने दी। तुझे देख अपने बुढ़ापे की लाठी कहा था, तेरी मजबूती के लिए हर दर्द अपने ऊपर सहा था। लेकिन आज वो लाठी इतनी कच्ची हो गई, कल की छोकरी माँ बाप से ज्यादा अच्छी हो गई। जिस हाल में तूने आज उन्हें छोड़ा है, बीवी बच्चों के चक्कर में ये नाता तोड़ा है, क्या सोचकर तूने उन्हें जुदा किया है। तुझे पाला क्या इसी का खूबसूरत इनाम दिया है। ऐसी गलती मत करी मेरे यार, वरना बुढ़ापे में तू भी हो तैयार। गुरूर मत कर आज अपने इस अच्छे वक्त का, पीछे झांक कर धन्यवाद कर अपने माँ बाप के रक्त का। खाने के भूखे नहीं है, पैसों की मांग नहीं करते हैं, सिर्फ और सिर्फ अपने बच्चे को खोने से डरते हैं। अपने ही खून के दिए हुए दर्द को पी रहे हैं, आज भी तेरी वापसी की उम्मीद में जी रहे हैं। आज भी उन माँ बाप को तुझसे प्यार है, जिंदगी के अंतिम क्षणों में भी तेरा इंतजार है। यह नहीं कहता कि तू बीवी से नफरत कर, लेकिन बीवी के साथ साथ माँ बाप की भी इज्जत कर। थैंक यू सो मच।